बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मौसम जैसे ठंडा होना शुरू होता है तो नज़ला ज़ुकाम जो है अमूमन लोगों को होना शुरू हो जाता है। इसके लिए आज मैं एक ज़बरदस्त सा एक फ़ार्मूला और एक चाय लेकर आया हूँ। यकीन करें बहुत ही आसान तरीका है इसका। तो व्यूअर्स 3 कप के लिए हमने 4 जो है कप जो है पानी डाल दिया है, लौंग दालचीनी डाल दिए है। लौंग दालचीनी जो है डाइजेशन के लिए बहुत ज़बरदस्त होता है और आपका जो है कफ़ के लिए भी बहुत ज़बरदस्त होता है और रेशा जो है आपका जड़ से ख़त्म कर देता है। अजवाइन जो है, अजवाइन हमने तकरीबन एक छोटा चम्मच डाल दिया है। ये भी जो है डाइजेशन के लिए बहुत ज़बरदस्त होता है, कफ़ के लिए भी ज़बरदस्त होता है। और यहाँ पे हमने क्या कहते हैं सौंफ डाल दिया है। सौंफ एक छोटा चम्मच। सौंफ भी कफ़ और डाइजेशन के लिए बेहतरीन होता है। ये सारी चीज़ें तकरीबन सेम इसकी बेनिफिट्स हैं। यहाँ पे हमने ढकना रख दिया है और थोड़ा सा जब जोश आ जाए तो हमने जो है इसमें एक ज़बरदस्त सी चीज़ है, स्पेशल ख़ास किस्म का पुदीना है। ये जो है ये व्यूअर्स पहाड़ी इलाकों में मिलता है और इसकी तासीर बहुत ही ज़बरदस्त ठंडी होती है और आपका जो मैदा जो है इसको फ्रेश करता है। और दूसरा जो है ये जो आपका मिंट है पुदीना, ये कफ़ में भी बहुत ज़बरदस्त काम देता है। और यहाँ पे व्यूअर्स हमने काली जो है पत्तियाँ, ये एक छोटा सा चम्मच हमने डाल लेना है। काली पत्तियाँ जो है व्यूअर्स ये भी नज़ला ज़ुकाम के लिए बहुत ही बेहतरीन चीज़ है। तो छोटा सा चम्मच जो है ये हाफ़ थोड़ा सा इसमें हमने काली पत्तियाँ भी डाल लेनी है। हमने शुरू में इसलिए नहीं ऐड की क्योंकि इससे चाय का जो कलर है वो ख़राब हो जाता है। तो यहाँ पे जब एक दो जोश आ जाए तो यहाँ पे हम अपनी काली पत्तियाँ और ये जो पुदीने की पत्तियाँ हैं खुश्क, ये इसमें डाल देंगे। और व्यूअर्स यहाँ पे नमक को ऐड कर देंगे। यकीन करें आपको किसी मेडिसिन खाने की ज़रूरत नहीं है। मैं ख़ुद भी एलर्जी का पेशेंट हूँ तो इसलिए ये टोटके मुझे पसंद भी है और ये टोटके मुझे आते भी हैं और उससे मुझे अफाका भी हुआ है। तो यहाँ पे व्यूअर्स सब्ज़ इलायची से भी डाइजेशन, आपका कफ़ जो है ये आपका ठीक कर देता है। और ये व्यूअर्स देखिए बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ें हैं, ये आपस में जुड़ी हुई चीज़ें हैं। स्टमक जब आपका ख़राब होता है तो उमूमन आपका बलगम भी बनता है और आपकी एलर्जी के प्रॉब्लम जो है ये भी ज़्यादा होते हैं। यहाँ पे हमने कहवे की पत्तियाँ तकरीबन एक छोटा चम्मच जो है इसमें ऐड करेंगे आखिर में और ये इसको थोड़ा सा दम देंगे और बिल्कुल हमारी चाय रेडी। यहाँ पे व्यूअर्स आपको मैं बताता चलूँ, जिस तरह आपका स्टमक का आपका इलाज करेंगे इंशाल्लाह इससे व्यूअर्स आपके जो रेशा है ये भी ख़त्म होगा। यहाँ पे व्यूअर्स एक टी पॉट लिया है और यहाँ पे इसके साथ एक इन्फ्यूज़र भी है और ये जो है व्यूअर्स इसकी जो पत्तियां हैं इसमें रह जाएंगी। और व्यूअर्स अक्सर हम जो है पत्तियां जो है वो बाहर फेंक देते हैं और सारा जो है मसाला जो है पत्तियों समेत ये एक अच्छा किस्म का एक फ़्लेवर इसमें छोड़ देगी और सारी जो इसकी अफादियत है इन पत्तियों में, इन मसालों में है। तो ये देखिए व्यूअर्स आपको परेशानी भी नहीं होगी। आप इजीली जो है चाय अपने कप्स में डालें तो ये जो है आपको परेशानी नहीं होगी और आप मसाले जो हैं ये इसी में रह जाएंगे और उससे व्यूअर्स ये मज़ेदार सा ये फ्लेवर जो है ये छोड़ देंगे। अच्छा व्यूअर्स ये इतनी ज़बरदस्त चाय है, यकीन करें अगर आप रोज़ाना नहीं पी सकते तो सर्दियों में हर दूसरे तीसरे रोज़ जो है इसको रात के टाइम लाजमी खाने के बाद पिएँ। इससे जो है व्यूअर्स आपका जो बलगम है इंशाल्लाह वो भी ख़त्म हो जाएगा, एलर्जी प्रॉब्लम जो है वो भी सॉल्व हो जाएंगे, मैदा भी परफेक्ट रहेगा। और फाइनली ये देखिए व्यूअर्स बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कप्स में हम डाल लेते हैं गर्मा गर्म मज़ेदार। और यकीन करें व्यूअर्स ये टेस्ट में भी बहुत अच्छा होता है। तो ये देखिए 2 कप्स हमने जो है रेडी कर लिए हैं। और आखिर में सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ शहद। शहद के व्यूअर्स अपने बहुत फ़ायदे हैं, यकीन करें एक कुदरती चीज़ है और शहद जो है एक शिफा है और बलगम के लिए, रेशे के लिए, गले की ख़राश के लिए, पेट दर्द के लिए व्यूअर्स इसके बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हैं शहद के माशाल्लाह से। और यहाँ पे एक चम्मच जो है शहद डालेंगे। अगर आपको शहद पसंद नहीं तो आप चीनी भी डाल सकते हैं, लेकिन शहद मैं इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूँ क्योंकि ये एक नेचुरल कुदरती चीज़ है और शिफा वाली चीज़ है, तो इसलिए इसमें मैं शहद को ऐड कर रहा हूँ। तो ये देखिए व्यूअर्स आखिर में ये जो मसाले हैं ये एक अपना एक फ़्लेवर छोड़ देंगी टाइम के साथ। और मैं एक जो है घूंट आपके सामने पी लेता हूँ। चाय बहुत ही माशाल्लाह से ज़बरदस्त परफेक्ट बनी है। और रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मुझे अपने दुआओं में याद रखिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट रेसिपी में मुलाकात होती है। अस्सलाम वालेकुम।